आज आपको बताने वाली हूँ कि आप बिना बात करे किसी लड़की को कैसे इम्प्रेस कर सकते हैं। सो शुरू करते हैं वीडियो। पहली चीज़, आप कोशिश करें कि हमेशा उसके सामने अच्छे से प्रेजेंट करें अपने आप को। मीन्स जब भी आप जाएं उसके सामने तो आप कुछ अच्छा पहन के जाएं, अच्छे दिखें, क्योंकि लुक्स मैटर करते हैं। मैनी टाइम लोग कहते हैं लुक्स से कुछ नहीं होता, बट पहला जो इम्प्रेशन पड़ता है ना, वो लुक्स का ही होता है। कोई इंसान आपको देखकर आपके अंदर नहीं झांकता, वो आपके लुक्स को देखता है। आप इम्प्रेसिव होते हो तब वो कोशिश करता है आपसे बात करने की, तब वो इंटरेस्टेड होता है बात करने में। बट आपने हालत ही फकीरों जैसी कर रखी है, तो क्या कोई लड़की आपसे बात करना चाहेगी? फिर आप कितना भी अच्छा दिल लेके घूमते रहो, दिल तक आने के लिए अपना चेहरा तो ठीक करना पड़ेगा ना। तो एटलीस्ट थोड़ा सा इम्प्रेसिव दिखो, थोड़े अच्छे दिखो, ताकि लड़की का अट्रैक्शन आपके तरफ हो। दूसरी चीज, आप जिस लड़की को इम्प्रेस करना चाहते हैं, कोशिश करें आप उसके आसपास तो रहें, बट उससे बात ना करें। मीन्स उसको एहसास करवाएं कि आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है उसमें। इसका मतलब यही नहीं है कि आप रूडली बिहेव करें, आप मिसबिहेव करें, नहीं। इसका मतलब ये है कि आप उसको देखें ना, आप उससे बात करने की कोशिश ना करें, आप उसके बारे में किसी से बात ना करें, आप उसके आसपास भी बैठे हो तो उस पर ध्यान ना दें। ऐसे रहे उसके साथ में जैसे आपने उसको नोटिस ही नहीं किया हो। मीन्स उसको बेइज्जती भी फील नहीं हो रही है, वो इग्नोर भी फील नहीं कर रही है, उसको बस ऐसा लग रहा है कि इसका इंटरेस्ट नहीं है मुझ में। सो ये आपको करना पड़ेगा, क्योंकि जब आप किसी लड़की में इंटरेस्ट दिखाते हो ना, तो ज्यादातर केसेस में वो लड़की भाव खाना शुरू कर देती है। तो कोशिश करें शुरू शुरू में आप उस लड़की को थोड़ा सा इग्नोर करें। तीसरी चीज जो आपको करनी है वो ये कि आपको उसके आसपास रहना है, उसको देखना नहीं है लेकिन आसपास रहना है। सो कोशिश करें कि आप जब भी उसके आसपास के लोगों से बात करें, उसके सामने हो, तो आपका जो बिहेवियर है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, बहुत पोलाइट होना चाहिए। जब आप किसी से बहुत पोलाइटली बात करते हैं, बहुत मैनर्सफुली बात करते हैं, और ये चीज़ें वो लड़की देखती है ना, तो वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होती है, वो खिंचती है। एक अच्छा लड़का सबके मन को भाता है, प्यार करने वाला, प्यार से बात करने वाला सबको अच्छा लगता है। सो जब वो आपकी ये क्वालिटी देखेगी तो आपके तरफ अपने आप ही अट्रैक्ट होगी। अगला बिहेवियर जो आपको करना है वो ये कि हेल्पफुल नेचर के बने। जब भी कोई आपकी हेल्प मांगे तो दूसरों की सहायता करें। जब आपका ये हेल्पफुल बिहेवियर वो लड़की देखेगी तो आपके तरफ अपने आप ही खिंचेगी। ये वो क्वालिटी है जो सबको पसंद आती है, सबके मन को भाती है। इसके अलावा ऑलवेज बी कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट लड़के हर किसी को अच्छे लगते हैं, हर लड़की को अपने तरफ खींचते हैं। सो कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़रूरी है। आपका जो कॉन्फिडेंट है आप में दिखना चाहिए हर वक्त। जब वो लड़की आपका ये बिहेवियर देखेगी, ये कॉन्फिडेंस देखेगी, तो आपके तरफ अपने आप ही अट्रैक्ट होगी। प्लस हमेशा अपने फेस पे एक बहुत प्यारी सी खूबसूरत सी स्माइल रखें। यू नो, अ स्माइल इंक्रीज द वैल्यू ऑफ द फेस। जो स्माइल होती है ना, उससे आपके चेहरे की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। आप जितने हैं उससे कहीं ज़्यादा हैंडसम दिखते हैं, उससे कहीं ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हैं। तो चेहरे पे एक स्माइल होना ज़रूरी है। हमेशा मुंह सड़ाकर ना घूमें। पता चले कि मुंह पे 12 बजे हुए हैं और उसको इम्प्रेस करना चाह रहे हो, तो बिल्कुल इम्प्रेस नहीं हो। सो ध्यान रखिए कि जब आप अपने आप को एक लड़की के आगे ऐसे प्रेजेंट करते हैं, लाइक यू आर अ गुड लुकिंग गाय, एक स्माइल है, कॉन्फिडेंट हो, बहुत पोलाइट हो, बहुत अच्छा बिहेव करते हो, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो, और वही लड़की आपको देखती है इस तरीके से, वो आपकी तरफ खींचना शुरू हो जाती है। और ख़ास करके जब ये देखती है कि यार ये लड़का मुझे पसंद नहीं करता, ये चीज़ें ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं एक लड़की को आपकी तरफ। सो ये जब चीज़ें वो देखेगी ना, तो फिर वो कोशिश करेगी आपका ध्यान अपने तरफ खींचने की, आपसे बात करने की। और जब आपको लगे कि वो आप में इंटरेस्टेड है, आपसे बात करना चाहती है, उस टाइम पर आपको भाव नहीं खाना है, आपको एटीट्यूड नहीं दिखाना है, आपको तुरंत उससे बात करनी है, ताकि आपकी जो बोलचाल है वो बढ़ पाए। सो ऐसे आप किसी भी लड़की से बात करके उसको इम्प्रेस कर सकते हैं, उससे दोस्ती कर सकते हैं। अगर ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो मुझे कमेंट करके अपने विचार, अपने थॉट ज़रूर बताएं। फिर मिलूंगी ऐसी ही वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।